तो हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो में हम ट्रैक्टर के टायर बनाएंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों चलिए ट्रैक्टर के टायर बनाते हैं। अब पीछे सिर्फ NCS म्यूजिक ही चलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमारी बहुत ज़्यादा मिस्टेक रह सकते हैं, उन्हें माफ़ कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।